नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं घरेलू नुस्खा, जो घरेलू नुस्खे से आप अपने खांसी को कैसे ठीक करेंगे। ये टिप्स लेके आए हैं हम आपके लिए, तो मेरे पूरे वीडियो को देखिए ताकि आपको पता चल जाए आप अपने खांसी को कैसे घरेलू नुस्खे से आप ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि कई बार ऐसा होता है हम लोग बहुत दिन से खांसी से जूझते रहते हैं, पर हम लोग डॉक्टर के पास भी जाते हैं तो हम लोगों को सिरप दिया जाता है, हम लोगों को दवा दिया जाता है खाने के लिए। खाने के बाद भी हमारे सीने पे दर्द होने लगता है, ठीक नहीं हो पाता है। बहुत ऐसा होते हैं लोग जिनको खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगता है। बहुत बार ऐसा होता है कि सीने में दर्द होते होते बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको हार्ट अटैक भी होने लगता है। कई बार ऐसा होता है जब खांसी 1-2 हफ्ते से ज्यादा हो जाता है तो टीबी के भी आदमी शिकार बन जाता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने घरेलू नुस्खे से, यानी कि आप घर में जो मौजूद सामान है उस सामान से आप अपने खांसी को कैसे दूर करेंगे। और हमेशा कई बार ऐसा होता है हम लोगों का जो खांसी होता है वो सूख जाता है, मीठा मीठा खांसी आने लगता है। खांसी जब ऐसा होता है फीवर भी आ जाता है, खांसी वगैरह होने लगता है। और कई बार ऐसा होता है कि हम लोगों का खांसी 2-2 महीने तक, 3-3 महीने तक नहीं छूटता है, 1-1 साल हो जाता है। बहुत लोगों का खांसी नहीं छूट पाता है। तो आज हम आपको बताएंगे कितना भी आपका पुराना हो खांसी, आप अपने खांसी को ठीक कर सकते हैं। चाहे वो 1 साल का हो या 2 साल का हो या फिर 6 महीना का हो, कोई भी कितने भी बड़ा खांसी हो आपका सारा ठीक हो जाएगा। या फिर आपका कब्ज वगैरह जो जम जाता है वो भी सही हो जाएगा। तो चलिए हम आपको ये बताते हैं आप कौन सा चीज़ इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम आपको ये बताएं, आप हमेशा चाय पीते हैं तो आप सोचते हैं आप जब चाय पीते हैं तो आपके गले पे जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। तो आपको ठीक उसी तरह चाय तो पीना ही है, पर आपको चाय में कुछ मिक्स करना है। जो चीज़ हम बता रहे हैं आपके खांसी के लिए, तो सबसे पहले हम आपको ये बता दें, जैसे आप चाय बनाते हैं वैसे ही आपको चाय बनाना है। उसमें काली मिर्च डालना है। तो काली मिर्च आपको डालना है 1 से 2 चुटकी आप काली मिर्च डाल दीजिए। जब आप चाय बनाते हैं उसी टाइम आपको डालना है। तो अब सोच रहे होंगे आप कि आपका चाय फट जाएगा, तो ऐसे नहीं फटेगा आपका चाय। जब आप चाय बना लीजिए अच्छी तरीके से, जब दूध डाल दीजिए, चीनी डाल दीजिए, चाय पत्ती डाल दीजिए, उसके बाद आप जब आपका चाय बन जाए तो आप अपने चाय में गैस को ऑफ कर दीजिए। जब आप अपनी गैस को ऑफ करेंगे तो उसमें आपको काली मिर्च 1-2 चुटकी डाल देना है और अपने चाय को ढक दीजिए। ढकने के बाद आप हल्के हाथों से चम्मच की मदद से आप चाय को चला लीजिए। उसके बाद आप चाय छान के पीजिए। आप कम से कम डेली इसको इस्तेमाल करिए। अगर आपको बहुत दिन से, यानी कि बहुत साल से, 1-2 साल से, कई बार ऐसा होता है बहुत लोग का 1-2 साल भी चला जाता है खांसी पर, उनका खांसी ठीक नहीं हो पाता है, तो कम से कम आप 1-2 महीना अगर इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपका खांसी जो है वो सही होने लगेगा। या फिर जिनको मीठा मीठा खांसी है वो कम से कम 10 से 15 दिन तक इसको इस्तेमाल करेंगे, आपका खांसी सही हो जाएगा। कफ्स वगैरह जो आपके सीने पे जमता है वो भी खत्म हो जाएगा। चलिए हम आपको दूसरा बताते हैं। आपको दूसरा ये कर रहे हैं, कई बार ऐसा होता है हम लोग को खांसी होते होते बलगम सा होने लगता है अपने गले में, तो आप अपने बलगम के लिए कौन सा चीज़ इस्तेमाल करेंगे जो आपका बलगम वाला खांसी है वो भी सही हो जाएगा। तो आप घी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर घी इस्तेमाल करते हैं तो उससे ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए ऑयली ऑयल होगा। तो आप जब चाय बनाते हैं तो चाय बनने के बाद आप 1 चम्मच आप ऑयली ऑयल ले लीजिए, और ऑयली ऑयल लेने के बाद आप कढ़ाई में डाल दीजिए। 1 चम्मच ऑयली ऑयल लेके आप कढ़ाई में डाल दीजिए। जब आपका ऑयली ऑयल गर्म हो जाए तो गैस को ऑफ कर दीजिए। जो आपका चाय बना हुआ होगा उसको बिना छाने हुए, चाय पत्ती को बिना निकाले हुए, आपका जो चाय है उसको आपको गरम तेल में रखना है। जो 1 चम्मच आप तेल गरम किए थे उस तेल में आप अपना चाय जो है उसको डाल लीजिए। डालने के बाद जैसे हम लोग दाल को तड़का लगाते हैं वैसे ही आपको करना है इस चाय को भी। और डालने के बाद आप अपने चाय को फिर छान लीजिए। उसके बाद आप पीजिए। कम से कम इसको 10 से 15 दिन तक पीजिएगा, आपका जो बलगम वाला खांसी है वो सही हो जाएगा। अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।